हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एक्सप्लेन मी बैंकिंग में, जहां पे हम आपके बैंकिंग को आसान बनाते हैं। कुछ दिनों पहले हमने बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई किया था, जैसे कि देख सकते हैं, और उसका वीडियो हमने पब्लिश कर दिया था। अगर आपको अप्लाई करना है तो वीडियो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन आई बटन में मिल जाएगा। और फाइनली वो एटीएम कार्ड हमारे पास आ चुका है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि अगर आपको भी आपका एटीएम कार्ड आ जाए या आपने अप्लाई किया है, तो आपको जब इस तरह का इन्वेलप में एटीएम कार्ड आएगा तो उसमें क्या क्या चीज़ें मिलेंगी और आपका एटीएम कार्ड किस तरह का दिखेगा। तो चलिए हम इसको फटाफट से ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे पहला पेज आएगा जिसमें आपके एड्रेस और कार्ड से रिलेटेड डिटेल्स दिखाई देंगे, और यहाँ पे नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका एटीएम कार्ड इस तरह से चिपका हुआ रहेगा, जिसको आप ऐसे करके निकाल सकते हैं और आपका कुछ एटीएम कार्ड इस तरह का दिखेगा। यहाँ पे हमने अपने कुछ डिटेल्स को हाइड करके रखा है ताकि हमारा जो एटीएम कार्ड का डिटेल वो किसी तरह से गलत यूज में ना आ पाए। तो इसको हम रखते हैं साइड में, और इस तरह का आपको एक पेपर मिलता है जहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स लिखी हुई इंफॉर्मेशंस मिल जाती हैं। अब इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं और क्या क्या इसमें हमें मिल जाता है। इसके साथ आपको इस तरह का एक पेपर मिलेगा जहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशंस दी हुई रहेंगी जो एटीएम कार्ड से रिलेटेड डज एंड डोंट्स रहेंगे, और यहाँ पे आपको कुछ चार्जेस से रिलेटेड और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब इसको भी रखते हैं साइड में और देखते हैं कि आगे हमें और क्या क्या मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे एक पेपर में आपको इस तरह का लिखा हुआ मिलेगा जहाँ पे आपको इस एटीएम कार्ड से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस मिलेंगी, देख सकते हैं, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में आपको मिल जाएंगी। तो इसमें और इसमें मिला के आपको बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेशन मिलेंगी जो आपको जानना चाहिए। अगर आप इनको पढ़ना नहीं चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। इन सारी इन्फॉर्मेशंस को हम वीडियो के फॉर्मेट में आपको समय समय पर देते रहते हैं, जिससे आपको जानकारी मिलती रहेगी। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ये सारी चीज़ें तो हमें मिल गई हैं, लेकिन इसके साथ हमें एटीएम कार्ड का कोई पिन नहीं मिला है। तो अब हम इस एटीएम कार्ड को बिना पिन के कैसे यूज करेंगे? आपको इसके लिए एक अलग मेथड से न्यू पिन जनरेट करना पड़ता है, और उसके थ्रू आप अपना न्यू पिन बना सकते हैं, जिसके बारे में ऑलरेडी हमने एक वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो डिस्क्रिप्शन आई बटन मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप अपने इस तरह का एटीएम कार्ड जो भी आपको बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू मिला है उसको एक्टिवेट कर सकते हैं, उसको यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इसी तरह से आप दूसरे जरूरतमंद लोगों की मदद करेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं इसी तरह के किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।